दोस्तों अगर आपकी सेलअप से भी इस तरह की आवाज़ आती है तो सबसे पहले सेलअप को आपको बाहर निकाल लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये 8 mm के बोल्ट खोल लेने हैं। उसके बाद स्क्रू आपको बाहर निकाल लेने हैं। ठीक है, उसके बाद आपको आर्मेचर को हल्का सा पकड़ के रखना, थोड़ा सा बाहर निकालना है इसको। ठीक है, और ये बाहर निकल जाएगा। ठीक है, पूरा आर्मेचर नहीं निकालना, नहीं तो आपके बूस्ट हिल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर एक छोटा सा बूस्ट दे रखा है इसके अंदर। ये सूख जाने की वजह से इसमें इस तरह का नॉइज आता है। तो सबसे पहले इसको हम अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। इसमें काफ़ी सारी मिट्टी लग गई है। ठीक है, तो मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया और इस पर भी आपको एयर मार लेनी है। उसके बाद इसमें हल्का सा आपको ग्रीस लगा देना है। ठीक है, ग्रीस या हल्का सा आप ऑयल इसके अंदर लगा सकते हैं, जिससे कि इसका वो जो नॉइज आ रहा है इस तरह का वो बंद हो जाएगा। ठीक, तो देख सकते हैं मैंने इसमें ग्रीस लगा दिया है और इसको फिर से आप फिट करते हैं इसको। ठीक है, तो इसको आप झटके से आपको लगाना है, जिससे कि आपका आर्मेचर बाहर ना आए। ठीक है, तो ये मैंने लगा दिया है और सारे बोल्ट टाइट करते हैं और दिखाते हैं कि आपका जो आवाज़ है ये ख़त्म हुआ या नहीं है। ठीक है, तो देखिए मैंने प्रॉपरली इसको अच्छे से टाइट कर दिया है। अब आप आवाज़ सुनिए। तो जैसे कि आप देखते हैं पूरी तरह से जो इसका नॉइज़ है वो ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों छोटी सी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।